साथियों, अगर आपको खांसी आ रही है, खांसी आते आते क्या होता है, अगर आप ध्यान न दें, लंबे टाइम तक खांसी आती है तो देखेंगे किसी के कुकुर खांसी आती है। आप लोग देखेंगे कुकुर खांसी उसे बोलते हैं, बहुत खतरनाक खांसी होती है। घबराने की बात नहीं है। उससे बचने के लिए 3-4 लौंग लीजिए, आप उसको तवे पे भून लीजिए। देखेंगे लौंग थोड़ा बड़ी बड़ी आती है, फूल जाती है। उसको बारीक पीस लें, उसमें शहद मिला लें, उसको आप चाटें। सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम चाटना शुरू कर दें। ठंडी चीज़ें न खाएं, दही मट्ठा बंद कर दें। देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी खांसी की समस्या समाप्त हो जाएगी। यदि खांसी आती रहती है तो लोगों का डाइजेशन सिस्टम खराब रहता है और भी बीमारियां बढ़ जाती हैं। इसका प्रयोग और अवश्य